फ्रेंड्स राधे राधे, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड आज मैं आप लोगों को अपनी साइड का कुछ व्यू दिखाना चाहता हूँ कि जैसा कि हमारा साइड का व्यू कैसा दिखता है। तो ये हमारा साइट है यहाँ, मतलब पूरा ये जितना भी बिल्डिंग आपको दिख रहा है मेरा पूरा ऑल टोटल मेरा साइट है। ये फार्म वर्क एरिया, जैसा कि जहाँ पर कुछ इसका फोल्ड का मटेरियल रखा है, वो पैरापेट का कुछ ब्रैकेट वगैरह रखा है। हमारा ये जितना बिल्डिंग बना है वहाँ से पानी की सप्लाई यहाँ से होगा। और ये हमारा ऑफिस एरिया है जहाँ पे वाई वगैरह रखा हुआ है। और इधर का काम कुछ पेंडिंग है, अभी हो रहा है, प्रोसेस में चल रहा है, बाकी कंप्लीट हो जाएगा जल्दी।